अब ये फाइट देखो आप। अब जैसे एक को डाउन करता हूँ सीधा रश कर देता हूँ। ये स्क्वाड तो इजीली खत्म हो जाता है। अब मैं यहाँ पे रिकॉल होकर लूटने आया ही रहता हूँ कि सामने 3 बंदे रहते हैं और इनके साथ देखो क्या ही गलत सीन होगा। अब इन 2 को जैसे ही नॉक देता हूँ इसका तीसरा बंदा कैंप करने लगता है, तो पकड़ते हैं इसको भी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि ऐसी वीडियो आपका भाई आपके लिए लाता रहे।